हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम बनाने जा रहे हैं दही बड़े। ये अढ़ाई किलो दही है। अब इसको हम फेंट लेंगे। सो फ्रेंड्स, इसमें धनिया पाउडर 1 चमचा, ज़ीरा पाउडर 1 चमचा डालिए, हरी मिर्ची डाल देंगे। इसको फेंट ली मैं दही को अच्छा। आपको जितना गाढ़ा उतना पतला हो रख ले सकते हैं आप। ये कोतमीर पुदीना है। अब नमक डालेंगे हम। इसको अच्छा मिक्स कर ली मैं। पानी डालेंगे अभी। सो फ्रेंड्स, ये हम जितना गाढ़ा होना आपको उतना रख लेंगे। नमक सब डाल दूँ मैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। अल्लाह हाफिज़।